उत्तर प्रदेश में सियासत का केंद्र बने सारस पक्षी की दोस्ती से चर्चा में आए अमेठी के आरिफ आज कानपुर प्राणी उद्यान पहुंचे, जहां आरिफ आज कानपुर में विधायक अमिताभ वाजपेयी के साथ सारस से मिलने पहुंचे। जहां सारस को देख आरिफ काफी खुश देखे गए। वहीं डॉक्टरों की टीम के निगरानी में आरिफ को सारस से मिलने दिया गया, जहां पर आरिफ के साथ विधायक अमिताभ वाजपेयी सहित पुलिस के आला अधिकारी मौजूद रहे। अभी कुछ दिन पहले पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव सारस से मिलने के लिए अमेठी आरिफ के घर मंडका गांव पहुंचे थे, जिसकी जानकारी उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से सारस पक्षी की फोटो के साथ डालकर दी थी। जिसके बाद से सारस और आरिफ की दोस्ती सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई और हर जगह चर्चा आरिफ और सारस की होने लगी। वहीं बाद में इन दोनों की दोस्ती को ऐसा ग्रहण लगा कि सारस और आरिफ अलग हो गए। जहां एक बार फिर आज आरिफ अपने दोस्त सारस को देखने के लिए कानपुर प्राणी उद्यान पहुंचे, जहां आरिफ को सारस देखते ही अटखेलियां करते हुए नाचने लगा। वहीं सारस से काफी दिनों बाद मिलने पर आरिफ थोड़ा भावुक भी दिखे। वहीं आरिफ सारस से पूछे कि क्या मुझे पहचान गए, जिस पर सारस तुरंत उनकी आवाज सुनकर ही नाचने लगा। आप भी देखें आगे का वीडियो।